ओके गाइस, ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड है 60,000 रुपीज का कंप्लीट पीसी बिल्ड है, जिसमें हमने पैलेट का RTX 3060 यूज किया है। तो विकी सर, हमने इसमें अभी क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए? तो हमने इसके साथ जो फर्स्ट केस लिया जो डीपकूल का लिया है, और भी बहुत सारे ऑप्शन है इसके साथ हम ले सकते हैं। और इसके साथ Intel i3 12 जनरेशन प्रोसेसर यूज किया हमने। इसके साथ गीगाबाइट का 16 MS DDR4 मदरबोर्ड यूज किया है। थर्मल टेक का 60 वॉट SMP इसके साथ हमने लिया है। पैलेट्स का 3060 ग्राफिक कार्ड लिया है। किंगस्टन का 500GB SSD, XVG का 8GB 3200 मेगाहर्ट्ज का 2 रैम हमने इसके साथ लिया है। ओके, तो टोटल पीसी बिल्ड का सर क्या प्राइस जा रहा है? ये जो है 60,000 का, अंडर 60K का ये पूरा पीसी, और कैबिनेट में और भी जो है आपको ऑप्शन रहेंगे, आप चेंजेस कर सकते हो उस हिसाब से। ओके गाइस, अगर आपको कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो आप सुपर कंप्यूटर से लैपटॉप जरूर विजिट कर सकते हो।